हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप लोग देख रहे हैं पार्थ साउंड टेस्ट। सो गाइस, आज जो कि देव ऑडियो का जो ब्लू बेस है 4 इसको साउंड टेस्टिंग किया जाएगा और उसके साथ में आहूजा का SRX 500 मॉडल का जो टॉप है इसको टेस्टिंग पे लिया गया है। और जो एम्पलीफायर चलाया जाएगा इस बेस के लिए तो डबल एक्स का जो कि टेक्नो 7 मॉडल है। और ये जो टॉप के लिए यूज किया जाएगा BTZ 10,000 जो कि 1000 वाट का एम्पलीफायर। सो गाइस, आप लोग देख सकते हो इसको जो कि चैनल पे किस तरह से बांधा गया है और इसका अभी साउंड टेस्टिंग लेने वाले हैं। तो गाइस, थोड़ा सा इसका रिव्यू ले लेते हैं, उसके बाद मैं दिखाऊंगा आप लोगों को एम्पलीफायर्स और किस तरह से वायरिंग किया गया है। सब कुछ इस वीडियो में देखने को मिलेगा आप लोगों को। सो यार गाइस, ये आप लोग देख सकते हो सारा का सारा जो कनेक्शन है स्पीकर के जरिए किया गया है। और जो 4 टॉप के लिए एम्पलीफायर 4 ohms पे रन होने वाला है। और जो ये बेस का एम्पलीफायर भी 4 ohms से रन होगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं टेक्नो 7। ये आप देख सकते हैं डबल एक्स का टेक्नो 7 एम्पलीफायर। इसमें बेस चलाया जाएगा और इसमें टॉप चलाया जाएगा और क्रॉसओवर यहीं पे देख सकते हैं आप। और ये देख सकते हैं प्लैटिनम सीरीज का जो मिक्सर। और इस सेटअप को चलाने के लिए हम लोग यूज कर रहे हैं 12 kV का जनरेटर। सो इसका साउंड टेस्टिंग फटाफट से ले लेते हैं।